मेरा रंग दे बसंती चोला माही रंग दे, मेरा रंग दे बसंत। जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। और 71वें गणतंत्र दिवस की सभी दोस्तों को मेरी तरफ से बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी रिपब्लिक डे और 71 रिपब्लिक डे ऑफ इंडिया। एंड फ्रेंड्स, नाउ अभी क्या है, लगभग 1 महीना होने को मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया, तो आज 26 जनवरी के मौके पे मैं एक वीडियो बना रहा हूँ अपने भाई साहब के साथ मिलके। ये हमारे भाई साहब हैं, इन्होंने हमारी चेन की मशीनें ली और एक मेल्टिंग फर्नेस ली है, बहुत सारा सामान लिया। अभी आपको वीडियो दिखा रहा हूँ। और दोस्तों, अपनी बात शुरू करूँ इससे पहले मैं आपको आज दिखाऊंगा मेल्टिंग फर्नेस। मेल्टिंग फर्नेस में हमने कई सारे वेरिएंट लॉन्च किए हैं, जैसे 1 kg, आधा किलो तक सोने के लिए, चांदी का भी आप उसमें मेल्टिंग कर सकते हो, और 5 kg का और 10 kg तक का, यहाँ तक कि 50 kg तक का मेल्टिंग फर्नेस हम रखते हैं। ऑलमोस्टली मेल्टिंग फर्नेस में हमने 3 ब्रांड लॉन्च किए हैं। एक होता है आपका एसी लाइट से चलता है, और एक होता है डीसी वाला मेल्टिंग फर्नेस। उसमें क्या है, उसमें एसी लाइट से चलता है लेकिन एसी को डीसी में कन्वर्ट करके फिर होता है। और एक हमारा जो मेल्टिंग फर्नेस है वो है गैस वाला, जो बड़ा काम होता है, बड़े लेवल का, वहाँ पे यूज करते हैं। छोटा वाला भी आप ले सकते हो। तो चलिए आपको दिखाता हूँ मेल्टिंग फर्नेस हमारी कैसी है, आइए। तो इसको, ये हमारे भाई साहब हैं, हाँ ये हमारे भाई साहब हैं, इन्होंने हमारा ये मेल्टिंग फर्नेस मशीन्स उधर लगी हुई हैं, अभी आपको वीडियो में दिखाता हूँ, ये सब लिया हुआ है। तो साहब कैसा रहा आपका, कैसी है मशीन है? बोलिए। अच्छा। अभी तो ओपनिंग हुआ है, अभी क्या है। चलिए, भगवान करे खूब चलता है। ये हमारी मेल्टिंग फर्नेस है, आइए देखते हैं। ये देखिए चालू कर रखी है, और इसमें हम चांदी गलाएंगे। कहाँ है चांदी? और ये हमारे भाई साहब, 1 मिनट विनय भाई, ये हमारे, अरे हाय हेलो कुछ तो बोलो। अरे कुछ नाम पता कुछ तो बताओ लोगों को। अच्छा चलो छोड़ो, ज्यादा लंबा मत बताओ, ज़्यादा लंबा मत बताओ, लोग आ जाएंगे तो आए घर पे। हाँ, अब ये दिखाओ, हमें खोल के दिखाओ फर्नेस को। ये छोटी वाली है और ये हमने चालू कर रखी है। और ये देखिए, अब इसके अंदर हम चांदी रखेंगे, घड़ियाँ लगाएंगे। तो रखो, लेके आओ। कितना टेम्परेचर हुआ? 1200 1100। हाँ, इसका है 1145 टेम्परेचर है। 1600 पे पूरा चांदी गल जाएगा। और ये लगा दी हमने घड़ियाँ, ठीक है। अब इसके अंदर डालते हैं चांदी और होती है गलाई शुरू। तो ये बहुत अच्छी फर्नेस है, कई अलग अलग वेरिएंट में है, आप जिसमें लेना चाहें उसमें मिलेगी आपको। और लाइट की खपत भी कुछ ज़्यादा नहीं होती है। और ये आपका 15 से, पहली बार लगाओगे तो इसको थोड़ा गर्म करना पड़ेगा, 15 से 20 मिनट के अंदर ये गलाई करके दे देगी। उसके बाद फिर लगाते जाइए, फिर कोई टाइम नहीं लगती है ना। तो लाओ भाई साहब, लाओ। कहाँ से आ रहे हो? कहाँ से आ रहे हो? अच्छा, 26 जनवरी मना के खाने पीने को मिला? अच्छा, हाँ रखो रखो। अब ये लगा दी चांदी, ठीक है। अब इसको हम कर देंगे बंद। अब ये लगा दी चांदी, इसको कर दिया बंद। अब जब तक ये चांदी गलेगी, मैं आपको भैया का कारखाना दिखाता हूँ। ये भी हमारे भाई साहब हैं, इनका कारखाना दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए मोटा मोटी जानकारी दे दूं। ये लाइट के लिए इंडिकेटर है, लाइट इंडिकेटर। ये एमसी लगाई हुई है, अगर कोई फॉल्ट होता है ट्रिप हो जाएगी। और ये वो टेम्परेचर है, और ये सेंसर वाला लगा हुआ है। अच्छा, ये हमने रेजा कर लिया है तैयार। लाइट जलाओ यार, कैसे नहीं हो रहा है? हाँ अभी ठीक है। ये रेजे के अंदर तेल डाल दिया, गरम कर दिया रेजा, और हमारी चांदी भी है गलने वाली। दिखाओ एक बार, देखो देखो गल गई क्या? देखिए, ये हमारी चांदी गल चुकी है। स्वागा डाल के फटाफट करो। ये गल चुकी है हमारी चांदी। ये देखिए, आप घर पे भी
आराम से कर सकते हैं। ये देखिए, डाल दो उसको भी, थोड़ी चांदी रहेगी। और गलाई करनी है? हो गया हो गया, बस इतनी गलाई करनी थी तो गलाई हो चुकी है। और अगर आपको भी फर्नेस चाहिए, फर्नेस लेनी है और कोई चीज़ चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, एड्रेस है, सब कुछ है। और आपकी स्क्रीन के नीचे भी मेरा नंबर फ्लैश हो रहा है और उस पर कॉल करिए। कोई भी आपको भी जानकारी लेनी है, एनी मोर जानकारी फॉर कॉल मी, और व्हाट्सएप करिए। और भाइयों ठीक है, इसी बात के साथ अगले टॉपिक पे बताइए किस पे वीडियो बनाएं। अभी बिहार से, ठीक है, जय हिंद।